डिक्टेशन शुरू होता है अब। भारत की आधी आबादी महिला सशक्तिकरण और मुक्ति की परिभाषा गढ़ने में कोई असर नहीं छोड़ती, परंतु पुरुष प्रधान समाज की सरजमीन पर आज भी औरतों के हक में बने सरकारी कानूनों को ना तो सही तरीके से अमल में लाया गया है और ना ही उन पर सामाजिक अनुमति की मुहर लगी है। बिहार के सुशासन में महिलाओं को पंचायत चुनावों में 50% आरक्षण देकर नीतीश कुमार की सरकार ने अच्छी पहल की है, लेकिन यदि महिलाओं से संबंधित दहेज निषेध अधिनियम, बाल विवाह अधिनियम आदि संबंधित कानूनों को तत्परता से लागू नहीं किया गया तो बिहार का हाल पंजाब जैसा हो जाएगा। कहा जाता है कि पंजाब राज्य में हर उस गांव को पुरस्कार दिया जाता है जो प्रत्येक 1,000 की आबादी पर 950 लड़कियों को जन्म देता है। साल 2001 में
भारत की जनगणना के मुताबिक बिहार में प्रत्येक 1,000 पुरुष जनसंख्या पर 921 औरतें हैं। बिहार में कई ऐसे परिवार हैं जो सोचते हैं कि लड़कियों का जन्म एक अभिशाप है और उनके पैदा होने से जीवन की कमाई का एक बड़ा हिस्सा गायब हो ही जाता है। हाल में ही एक महिला आईपीएस अधिकारी ने टिप्पणी की है कि बिहार में गाय को लोग संपत्ति मानते हैं क्योंकि वह दूध देगी। बछिया या बछड़ा जनेगी, लेकिन जब एक इंसान के घर कन्या पैदा होती है तो मातम पिट जाता है। लोग सोचने लगते हैं कि शादी होने के बाद यह तो जाएगी ही, पर साथ में पूरे जीवन की कमाई का एक बड़ा हिस्सा भी ले जाएगी। यही कारण है कि दहेज उत्पीड़न
मादा, भ्रूण हत्या, बाल विवाह जैसी कुरीतियों ने समाज को जकड़ा हुआ है। बसंत का मौसम शुरू होते ही बिहार में शादियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। लड़की चाहे कितनी भी पढ़ी लिखी और समझदार क्यों ना हो, लेकिन उसके पिता को अपनी आंटी में मोटी रकम रखकर ही अपनी औकात के मुताबिक दामाद खोजना होगा। इसके लिए बाकायदा रेट तय है। सिपाही या फौजी दूल्हे के लिए 3 लाख, स्कूल टीचर या क्लर्क के 4 लाख, इंजीनियर डॉक्टर के 15 लाख और यदि लड़का IAS अथवा IPS जैसी सेवा में हो तो लड़की के बाप का करोड़पति होना जरूरी है। बिहार के लिए यह कोई चोरी वाली बात नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि सरकार इसे नहीं जानती। पर सवाल यह है कि आखिर सामाजिक सुधारों में कोई हाथ क्यों नहीं डालना चाहता। सरकार यह मानती
है कि दहेज प्रथा हमारे समाज की सबसे बड़ी कुरीतियों में से एक है, जिसका निराकरण भी समाज के हित में जरूरी है। इसके लिए भारतीय दंड विधान संहिता के प्रावधानों के अलावा विशेष रूप से दहेज निषेध अधिनियम लागू है। पूर्णविराम।